हे जास्त दुखते नाही रे. हे हो. श्वास घ्या, सोडा. घ्या अजून श्वास, सोडा. अजून सोडा श्वास. ऐकू. घ्या श्वास, सोडा. घ्या अजून, सोडा. श्वास घ्या, सोडा. इकडं पाहिजे. मोठी श्वास घ्यायची, ठीक आहे. घ्या श्वास, सोडा. घ्या श्वास, सोडा. ऐकू. स्ट्रेच झोपायचं, सरळ पाय का, लूज सोड पाय, लूज. उठा. दिल्ली दिल्ली. श्वास घे मोठी, सोडा. ऐकू. हे आहे ना, लूज सोडायचं, ठीक आहे. लूज लूज सोडा. सोडा लूज, सोडा. असं ठेवा, ठीक आहे. स्ट्रेट ठेवा. श्वास घे मोठी, सोडा. उठा. स्ट्रेट मन करा, सरळ. श्वास घ्या, सोडा. उठा. पकडून घ्या, पकडून घ्या. लूज सोडायला मोकळा, थोडा. श्वास घ्या, लूज.
सेटिंग। क्या प्रॉब्लम था आपको? कमर में दर्द था जी। और मान में, हाथ और पैर में। पैर में? हाँ, पूरी बॉडी में पेन। पूरी बॉडी में पेन था? हाँ, पेन। कमर, गर्दन और हाँ, पीठ सब में दर्द था आपको? कितना समय हो गया था इसको? उसको 3 महीने हो गए पूरे। 3 महीने हो गए। हाँ। तो आपने क्या क्या उपचार किया इसके लिए? उसमें डॉक्टर के पास गई और एक्सरे निकाले, वो दवा ली, उसके हाँ। बाद भी ठीक नहीं हुआ। तो मेडिसिन लिया तो अच्छा लग रहा था कुछ? तो वो थोड़ा सा 25%। अच्छा, तो मेडिसिन लिया तो अच्छा लग रहा था, फिर स्टार्ट हो जा रहा था हाँ, दर्द वैसे ही हो हाँ, जा रहा था? जब तक repeat। दवाई चालू है तब तक आराम था। अच्छा। बाद में वैसा की वैसा। अच्छा, ठीक है। हाँ। अभी हमारा जो ट्रीटमेंट है, ये जो आपने सेटिंग लिया है, अभी कितना उपचार हुआ हमारे पास आपका? हाँ, तो बहुत मेरे को तो ऐसा अभी लग रहा है कि 50% तो होगी। अच्छा, अब बाद में देखेंगे। ठीक है। अभी 50% आपको दर्द कम लग रहा है, तो आपका पहले ही सेटिंग हुआ है? हाँ, हाँ। एक ही सेटिंग हुआ है ना? एक ही setting। ठीक है, चलेगा। तो अभी जो ये लोग वीडियो देखते हैं, हाँ, ये ट्रीटमेंट से आप जो है तो खुश है, ये वीडियो जो बना रहे हैं अपन, हाँ। तो ये ट्रीटमेंट से लोगों को क्या आप बोलेंगे कि ये ट्रीटमेंट करना चाहिए, अच्छा है? करना चाहिए, अच्छी है। अच्छा, हाँ, इससे बहुत अच्छा फायदा हो रहा है। फायदा होता है हाँ। इससे।